कुछ गेम ऐसे होते हैं ना जिन्हें देखकर हमें अपने बचपन की याद आ जाती है। तो मैंने ना ये गेम अपने बेटे के लिए मंगाया था, लेकिन जब इसे अनबॉक्स किया ना तो मुझे मेरे बचपन की याद आ गई। अगर आपको भी अपने बचपन की याद आ गई इसे देखकर तो मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा। वैसे तो ये गेम काफी चीप प्राइस में मिलते हैं, बट इसे खेलने का एक अलग ही मजा आता था। तो क्या आपने भी इस गेम को कभी खेला है?